हाय गाइस, हमने आज i9 12900 के गेमिंग पीसी बिल्ड किया है, जिसमें हमने मदरबोर्ड दिया है B760 गेमिंग गीगाबाइट का। ग्राफिक कार्ड दिया है RTX 4060 एसूस। रैम दिया है Corsair 5200 मेगाहर्ट्ज 16 GB। SSD है सैमसंग 980 प्रो 500 GB। पावर सप्लाई जो है वो Corsair CV650 दिया है। और कैबिनेट दिया है अपना NT Sport Ice 200। RGB 3 फैन फ्रंट में है और बैक साइड में एक RGB फैन दिया है। कीबोर्ड माउस दिया है NT Sport RGB KM540। ये वाला मॉडल नंबर है। तो ऑर्डर करना है तो गेमिंग पीसी का आप मेरा डिस्क्रिप्शन पे नीचे एड्रेस और कॉन्टेक्ट नंबर दिया है, आप उसमें हमें ऑर्डर कर सकते हो। हमारा वाशी सेक्टर 17 वाशी प्लाजा RJ कंप्यूटर वाशी नई मुंबई में शॉप है। आपको कहाँ पे भी डिलीवरी मिल जाएगा।